ये वीडियो देखने से पहले छींक मत मारना। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ तो देखो, जब भी हम छींक मारते हैं तो तुमने नोटिस किया होगा कि हमारी आंखें ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है। ऐसा क्यों होता है तो देखो, जब भी हमारे नाक में कुछ पार्टिकल्स यानी डस्ट फंस जाते हैं और गुदगुदी करते हैं तो हमें छींक आती है। उसी गंदे पार्टिकल से बचने के लिए हमारी आंखें बंद हो जाती है और यही एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है जो आंखों को गंदे पार्टिकल से बचाता है। तो अब मैं तुम्हें चैलेंज दे रहा हूँ कि अगर छींक आए तो आंखें खोल के छींक मारना। मैं गारंटी दे रहा हूँ कि तुम ऐसा नहीं कर पाओगे, और कर लिया तो कमेंट में जरूर बताना।